अगर तुम्हें अपने घर की हालत बदलने के लिए चुना गया है तो पार्थ, मत सोचना कि जिंदगी आसान होगी, क्योंकि आसान रास्ते कभी जिम्मेदारियां नहीं उठाते। तुम्हारे हिस्से थकान आएगी, खामोशी आएगी और कई बार अकेलापन भी। लेकिन याद रखना, जो बोझ तुम्हें झुकाता है वही तुम्हें मजबूत बनाता है। तुम संघर्ष करने नहीं, इतिहास बदलने आए हो पार्थ।